ये देखो, ऐसा स्थिति हो चुका है चाखंड का, जो कि गाड़ी तो जाता है बट विश्वास पे नहीं जाता है एक भी गाड़ी। हम लोग आदमी बस चल रहे पैदल पैदल, टॉपिक हटा रहे हैं बस, बाकी कुछ नहीं। हम दोनों बंदे ये चाखंड में चल रहे पैदल पैदल। ये देखो भाई साहब, अगर ऐसा स्थिति रहेगा तो बंदा कौन सा खाएगा, क्या नहीं खाएगा बताओ। हम लोग परदेश आए हैं 10 रुपए कमाने के लिए, ऐसा स्थिति रहेगा तो कितना छुट्टी मारेंगे हम लोग। हाँ,